तो भाइयों, आज मैं मेरे लिए नई मोटरसाइकिल लेने के लिए मुझे शहर जाना, और मैं अपने गैराज में जाकर अपनी पुरानी वाली मोटरसाइकिल पर बैठ जाता हूँ और मैं वहां से घर से निकल पड़ता हूँ। कुछ देर में मैं गांव से शहर पहुंच जाता हूँ और मैं अपने शोरूम के बाहर अपनी मोटरसाइकिल में रोकता हूँ और मोटरसाइकिल से नीचे कर वहाँ पर जाता हूँ। तो वहाँ पर देखता हूँ कि कोई मोटरसाइकिल खड़ी है, पहले देख लिया तो उसकी आदत कितनी सही मिले। तो आप कमेंट में बताइए कि मुझे कौन सी मोटरसाइकिल लेनी है।